खास तौर से जो 4 जिले हैं एर्नाकुलम और उसके आसपास के जो 4 जिले हैं वहां का उन्होंने सर्वे किया और उन खास तौर से उन इलाकों की ओर गए जहां पर जान माल का ज्यादा नुकसान हुआ था। सबसे अहम बात यह है कि पूरे सर्वे के दौरान उन्होंने उसके बाद मुख्यमंत्री से भी उसके जायजा लिया, उनसे पूछा और राज्यपाल भी उस मौके पर मौजूद थे जब वो उनके साथ नीचे आए। तो निश्चित तौर पर यहाँ की स्थिति से प्रधानमंत्री ने अपनी चिंता से अवगत कराया है और हर संभव जो सहायता है उसकी मदद का आश्वासन भी दिया है। निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री 8 तारीख के बाद से ही 8 अगस्त के बाद से ही यहाँ के जो स्थितियां खराब होनी शुरू हुई तभी से केरल की स्थिति को लेकर वो खासे चिंतित दिखे। यही वजह है कि गृह मंत्री राजनाथ सिंह भी पिछले रविवार को यहाँ पर आए थे और उन्होंने 100 करोड़ के राहत का ऐलान किया था, राहत पैकेज का। और उसके साथ ही साथ जो रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण है वो स्थितियों पर बहुत करीब से नजर रखे हुए हैं। उन्होंने जिस तरह से तीनों सेनाओं को सक्रिय रहने का के लिए कहा है और जिस तरह से तीनों सेनाएं अपना सहयोग दे रही हैं वो काफी अहम है। और इसके साथ ही साथ जो प्रधानमंत्री स्वयं मुख्यमंत्री के साथ कई दौर की बातचीत कर चुके हैं, टेलीफोनिक बातचीत हो चुकी है, कल भी उनकी बातचीत हुई थी। तो निश्चित तौर पर ये प्रधानमंत्री की चिंता को दिखाता है कि यहाँ की स्थितियां कैसी हैं, उसको किस तरह से नियंत्रित किया जाए। और सबसे अहम बात है कि राहत और बचाव कार्य पर अभी विशेष ध्यान है जो केंद्र सरकार है उसका कि जल्द से जल्द लोगों को राहत और बचाव का जो कार्य है वो पूरा किया जाए और जो भी लोग फंसे हैं उनको तुरंत बाहर निकाला जाए। AV, looking at the areas that the Prime Minister has taken and aerial review and the problems that are there before the people of before the state and centre, do you feel this is a perfect example of a right coordination between state and centre, considering the rescue and relief operations that have been undertaken? जी बिल्कुल अनिल, आपने बहुत ही वाजिब सवाल पूछा कि जब ऐसी स्थितियां होती हैं तो निश्चित तौर पर जो स्टेट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और जो सेंटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, दोनों जब जिम्मेदारियां मिलकर काम करती हैं तभी जो है सही मायनों में लोगों को राहत मिल पाता है। और ये एक बहुत अच्छा उदाहरण है और बहुत ताज़ा उदाहरण है इस बात का कि जो केंद्र राज्य संबंधों की बात की जाती है उसका कितना बेहतर उदाहरण है कि प्रधानमंत्री स्वयं इस पूरे मामले पर नजर रखे हुए हैं और उसको देख रहे हैं। और जितनी भी सहायता राज्य की तरफ से केंद्र को मांगी गई थी सभी तरह की सहायताएं मुहैया कराई गई हैं, चाहे वो जो आर्म फोर्सेज हैं उनको जो अतिरिक्त चीजें चाहिए थी, चाहे वो बोट चाहिए थी, चाहे लाइफ जैकेट चाहिए थी या फिर राहत सामग्री चाहिए थी, खाने पीने के सामान, पानी की जो व्यवस्था है, दवाइयों की जो व्यवस्था है, उन सब चीजों में कहीं भी केंद्र सरकार ने कोताही नहीं बरती और पूरी तरह से राज्य सरकार के साथ खड़ी हुई दिखी। और अभी चूंकि अभी तो राहत और बचाव कार्य जारी है, अब ये कब तक पूरी स्थितियां नियंत्रण में आएंगी ये आगे देखने वाली बात होगी। लेकिन जिस तरह से केंद्र सरकार और राज्य सरकार, खासतौर से केंद्र सरकार राज्य सरकार के लिए जो सहयोग का हाथ आगे बढ़ाया हुआ है उससे लगता ये है कि स्थितियां जल्द से जल्द नियंत्रण में आ जाएंगी। हालांकि ये पूरा जो स्थिति है ये प्रकृति पर निर्भर है, बारिश के ऊपर निर्भर है और जब ये पानी एक दिन में नहीं कम होने वाला है, जब ये पानी धीरे धीरे कम होगा तब स्थितियां सामान्य होंगी। लेकिन अभी जो वर्तमान चुनौती है उस चुनौती का सामना करने के लिए केंद्र सरकार राज्य सरकार के साथ पूरी तरह से बगल में खड़ी है, न केवल बगल में खड़ी है बल्कि उसका हाथ पकड़कर आगे बढ़ते हुए दिख रही है। ओके।